अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मोहम्मद दानिश। आप सबको कोड डॉट मैथ में वेलकम करते हैं। आज हमारा इस सीरीज़ का 5th लेक्चर है और हम इस कोर्स में टाइपिंग के बारे में पढ़ रहे थे। मैंने आपको बताया था कि आप अच्छी टाइपिंग सीखना चाहते हैं, तो आपको किसी भी अकेडमी या इदारे में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप 10 दिन हमारे साथ रहें, हम आपको फुल इन्फॉर्मेशन देंगे और आपको इंस्ट्रक्शन देंगे। अगर आपने वो इंस्ट्रक्शन फॉलो की, तो आप बहुत अच्छी तरीके से टाइपिंग कर सकेंगे। मेरे इस कोर्स पर पहले 4 लेक्चर हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी, तो पहले उनको ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि अगर आप वो वीडियोज़ नहीं देखेंगे, तो ये एक मुकम्मल सीरीज़ है, आपको आगे वाली चीज़ें समझ नहीं आ सकेंगी। तो आपसे गुज़ारिश है, आप पहले वो वीडियोज़ ज़रूर देखें, जो मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ, उनको आप ज़रूर फॉलो करिए। तो आएँ, आज के लेक्चर हम शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको सबसे पहले कीबोर्ड के लेआउट के बारे में बताया था, फिर इसकी मुख्तलिफ रोज़ के बारे में बताया था कि होम रोज़ कौन सी होती है, बॉटम रोज़ कौन सी होती है और अपर रोज़ कौन सी होती है, और किस बटन को कौन सी उंगली से प्रेस करना है। हमारी ये रोज़ हो चुकी थी, ये होम रोज़ हो चुकी थी, इसके बाद अपर रोज़ हो चुकी थी और हमारी अब बॉटम रोज़ रह गई थी। तो आज हम बॉटम रोज़ के बारे में पढ़ेंगे कि बॉटम रोज़ में जो बटन है, इनको किस उंगली से प्रेस करना है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हमारे कीबोर्ड को प्रेस करने के लिए, बटन को प्रेस करने के लिए ये 4 उंगलियाँ इस्तेमाल होती हैं, ये 4 उंगलियाँ इस्तेमाल होती हैं और इन अंगूठों में से कोई एक अंगूठा इस्तेमाल होता है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप लेफ्ट हैं तो लेफ्ट अंगूठा इस्तेमाल करें, अगर आप राइट हैं तो फिर राइट का अंगूठा इस्तेमाल करें। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो बॉटम रो है, तो आपने इसकी की को कैसे प्रेस करना है। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि ये जो बटन है, इसमें ये एक टेढ़ी लाइन की तरह है, ये QAZ, तो ये एक टेढ़ी रो की तरह है इस तरह। बिल्कुल इसकी जो दूसरी साइड है, वो भी टेढ़ी रो की तरह है। ये बिल्कुल टेढ़ी रो की तरह बटन होते हैं। ये सेमीकोलन के पहले हमने भी देखा था, नीचे ये भी बिल्कुल टेढ़ी रो की तरह होते हैं। तो अब आपने क्या करना है कि जब इधर वाली की को प्रेस करना है, तो हमने थोड़ा हाथ को घुमाना पड़ेगा ना। मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूँ कि आपने कौन सी की को किस उंगली से प्रेस करना है। तो आपने सबसे छोटी उंगली, जिसको हम ए पर रखते थे, उसी से जेड को प्रेस करना है। जो उंगली हम एस पर रखते थे, उससे एक्स को प्रेस करना है। जो उंगली हम डी पर रखते थे, उसको सी को भी उसी से प्रेस करना है। और जिसको हम एफ पे रखते थे, उससे वी को और बी को, दो को प्रेस करना है। जैसे देखें, इस उंगली से हम हर रोज़ की दो की को प्रेस करते हैं। हमने क्या किया था, हमने आर को भी इसी से प्रेस किया था और टी को भी इसी से प्रेस किया था, एफ को भी इसी से प्रेस किया था, जी को भी इसी से प्रेस किया था, वी बी को भी इसी से प्रेस करेंगे और बी को भी इसी से प्रेस करेंगे। इसलिए ये उंगली मैंने आपको कहा था कि बहुत ज़्यादा काम करती है। अब हमने करना है क्या, आप देखना, मैं उंगलियाँ रख रहा हूँ ASDF। जब हमने पहले ऊपर वाली रो को प्रेस करना होता था, तो हमें सिंपली ऊपर जाना पड़ता था। लेकिन अब हमने क्या करना है, हमने थोड़ा हाथ को घुमाना भी है और नीचे आना है। यानी अगर हम सीधे नीचे हैं ना, हम शिफ्ट पर बटन लग जाएगा, शिफ्ट पर हमारी उंगली लग जाएगी। या जैसे आपने क्या करना है, आपने थोड़ी उंगली घुमाना है और इधर आना है। ये सब कुछ प्रैक्टिस होगा। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे, तो आपको बिल्कुल ये काम नहीं भूलेगा और आप इसमें माहिर हो जाएंगे। ये ए से जब जेड पर आना है, तो उंगली को घुमाना है। इसी तरह जब अब ये एस था, इससे एक्स पर आने थोड़ा उंगली को इधर टेढ़ा करना है, इधर टेढ़ा करना है। ये डी है, इधर आएंगे तो सी से थोड़ा टेढ़ा करेंगे। अभी एफ पर जो उंगली थी, इसको भी टेढ़ा करेंगे, इस तरह ये टेढ़ा करना पड़ेगा। जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, तो आपको ये सब चीज़ें समझ आ जाएंगी, लेकिन आपको प्रैक्टिस करनी होगी। मैं आपको एक और बात भी बता दूं कि सबसे जो मुश्किल की को प्रेस करना होता है, वो बॉटम रोज़ वाली कीज़ होती हैं जी। इसलिए आप प्रैक्टिस करें ताकि आपको आसानी से समझ आ सके। अब मैंने आपको ये तो बता दिया है कि ASDF ये उंगली होंगी और इससे हमने नीचे वाली की को प्रेस करना है जी। तो दूसरा हमारे इधर होता है सेमीकोलन LKJ। अब क्या करना है कि ये जो छोटी उंगली है, इससे स्लैश को प्रेस करना है, इससे इस डॉट को प्रेस करना है, इससे इस कॉलम को प्रेस करना है और जे से इससे एन को भी प्रेस करना है और एम को भी प्रेस करना है। ऐसे हम देखते थे कि जे से यू को और वाई को प्रेस करना है, इस उंगली से एच को भी प्रेस करना है, इसी उंगली से एन को और एम को भी प्रेस करना है। तो अब आपने रखना कैसे, इधर रखें ASDF सेमीकोलन LKJ। जब इससे प्रेस करना है तो इधर थोड़ा टेढ़ा होना है, स्लैश बिल्कुल नीचे नहीं है, थोड़ा टेढ़ा होना है इधर स्लैश। जब इससे प्रेस करना है तो ये डॉट, ये डॉट, इससे प्रेस करना है डॉट को। फिर जब कॉलम को प्रेस करना है तो इससे के वाले इससे प्रेस करना है, और जब फिर एम को प्रेस करना है तो इससे, जब एन को भी प्रेस करना है तो इससे प्रेस करना है। अब आपने प्रैक्टिस कैसे करनी है, सबसे पहले आपने प्रैक्टिस तरह करनी है कि ए से जो उंगली हमारी ए के ऊपर है, उससे जेड को प्रेस करना है, फिर वापस ए पर चले जाना है और स्पेस बार प्रेस करना है। फिर इधर जो एस पर उंगली है, इससे एक्स को प्रेस करना है और फिर वापस चले जाना है और स्पेस बार को प्रेस करना है। इस तरह जो डी पर उंगली है, उससे सी को प्रेस करना है, फिर वापस जाना है और स्पेस बार को प्रेस करना है। जो एफ पर उंगली है, इससे वी को प्रेस करना है, वापस जाना है, स्पेस बार प्रेस करना है, इससे बी को प्रेस करना है, वापस जाना है और फिर स्पेस बार प्रेस करना है। अब बिल्कुल लेफ्ट साइड पर भी इसी तरह करेंगे। इधर से छोटी उंगली से स्लैश पर आएंगे, वापस जाएंगे, स्पेस बार प्रेस करेंगे। इस उंगली से आएंगे, डॉट को प्रेस करेंगे, वापस जाएंगे,
फिर स्पेस बार प्रेस करेंगे। इस उंगली से जी कॉमा को प्रेस करेंगे, वापस जाएंगे, फिर स्पेस बार को प्रेस करेंगे। इस उंगली से एन को प्रेस करेंगे, वापस जाएंगे और स्पेस बार प्रेस करेंगे। इस उंगली से एन इधर आएंगे, एन को प्रेस करेंगे, वापस जाएंगे और फिर स्पेस बार को प्रेस करेंगे। बिल्कुल इसी तरह आपने इस हाथ से भी प्रैक्टिस करनी है और इस हाथ से भी प्रैक्टिस करनी है। सबसे जो मुश्किल काम होता है ये बॉटम रो को प्रेस करना होता है। मैं बार बार इसी वजह से कह रहा हूँ क्योंकि ऊपर वाली ये जो रो है इसको हम आसानी से प्रेस कर सकते हैं, जितना मुश्किल काम नहीं है। और ये होम रोज पर तो हमारी वैसे उंगलियाँ होती हैं, तो सबसे मुश्किल काम होता है बॉटम रो को प्रेस करना, क्योंकि इसमें उंगली घुमाना, हाथ घुमाना पड़ता है, थोड़ा हाथ घुमाना पड़ता है, ऐसा हाथ इधर घुमाना पड़ता है। तो इस वजह से आपने क्या करना है, इसकी बार बार प्रैक्टिस करनी है। आपने तकरीबन 2 घंटे सुबह और 2 घंटे शाम इसको जारी रखना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्दी मुलाकात होती है। आज के लिए इतना ही, शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।